दोस्तों, इस वीडियो को बनाने में मुझे जो खुशी हो रही है वो शायद आज तक किसी वीडियो को बनाने में नहीं हुई होगी। अब ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि इसमें मेरा व्यक्तिगत फायदा नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ आपका फायदा है। मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि जब से BS6 बाइक आई है और फ्यूल इंजेक्शन के साथ आई है, तब से और उससे पहले से लोगों के मन में ये डर बैठा हुआ है कि अगर फ्यूल इंजेक्शन वाली बाइक या BS6 बाइक वो खरीदेंगे तो उनका बहुत ज्यादा नुकसान होगा। जब वो खराब होंगी तो फ्यूल पंप या इंजेक्टर जब भी वो चेंज कराएंगे तो उनका बहुत ज्यादा नुकसान होने वाला है। और मैं भी एक वीडियो जैसे कि फ्यूल इंजेक्शन और कार्बोरेटर का जब मैंने कंपेयर किया था तब मैंने आपको बताया था, लेकिन शायद आपको ध्यान नहीं होगा कि मैंने आपसे कहा था कि भाई कुछ दिन रुक जाइए, मैं आपको कुछ जबरदस्त चीज बताने वाला हूं दोस्तों। तो वही सारी चीजें मेरे हाथ लगी हैं, तो जो कि मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा तो मुझे पता है कि आप 100 नहीं, आप 200 या 500% आप खुश हो जाएंगे। और जब खुश हो जाएं तो आप लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा, क्योंकि अब BS6 बाइक आप खरीदेंगे तो आपके सामने ये चुनौती रहेगी। और बहुत से लोग आपको कहेंगे कि आपने गलत ले लिया, अब फ्यूल इंजेक्शन खराब हो जाएगा तो ये हो जाएगा। मतलब ये समझ लीजिए जब से फ्यूल इंजेक्शन आया है मैं भी ये सुन के बहुत ज्यादा परेशान हूं। लोग ये कहते हैं भाई फ्यूल इंजेक्शन नहीं लूंगा, नहीं तो इंजेक्टर खराब हो जाएगा, तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा। तो दोस्तों, कल मैं गया था होंडा CD 110 ड्रीम डीलक्स की वीडियो बनाने, तो मैंने सोचा कि मैं सर्विस सेंटर पर पता करता हूं कि इनके पार्ट आए कि नहीं आए। तो वहां पर कुछ पार्ट आए हैं और कुछ पार्ट नहीं आए हैं, कुछ का कंफर्म पता नहीं चल पाया है कि जैसे कि वो कितने में है। इसलिए मैं आपको इस वीडियो में ये सूचना देने आया हूं दोस्तों कि मैं, जैसे कि आप जानते हैं कि आज शनिवार है, कल रविवार है और उत्तर प्रदेश से मैं हूं, तो उत्तर प्रदेश में 2 दिन लॉकडाउन चलेगा जिसमें ना कुछ चीजें खुलेंगी ना कुछ होगा। तो ऐसे में जब मैं कल गया था तो वहां पर कुछ लोग नहीं थे जो कि मुझे बता सकते हैं, उनके पास अभी वो फाइल नहीं आई थी। तो अभी आज जैसे दिन में लगभग 4 साढ़े 4 बज रहे हैं, अभी मैं इस वीडियो बना रहा हूं, जैसे मैं इंतजार कर रहा था कि वो आ जाए तो मैं आपको क्लियर प्राइस बता दूं जिससे आप लोगों का बहुत ज्यादा फायदा हो। लेकिन अभी वो आ नहीं पाया है और कल या परसों तक वो मेरे पास आ जाएगी तो मैं आपको क्लियर बताऊंगा। लेकिन फिर भी मैं आपको ये मैं एक चीज बता दूं, मान लीजिए आप खरीदने वाले हैं तो आपको खुशी किस बात की हो जाएगी। सबसे पहले आप ये जान लें कि सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया था कि ग्लैमर में लगभग 13,000 रुपए का पंप आता है और 5,000 रुपए का इंजेक्टर आता है, लगभग 17,000 रुपए खर्चे थे। यामाहा में लगभग 10,000 रुपए का खर्चा आता है, जैसे कि अगर उनका इंजेक्टर या फ्यूल पंप, जो पेट्रोल टैंक के अंदर फ्यूल पंप होता है वो महंगा होता है, इंजेक्टर सस्ता होता है, तो इनमें लगभग 10-15 हजार रुपए लग जाते हैं। तो अभी तो मैं ये खुल के नहीं बता सकता हूँ क्योंकि अभी मुझे वो कंफर्म बता नहीं पाए हैं, लेकिन आप ये समझ लें कि उसका प्राइस, फ्यूल इंजेक्टर और फ्यूल पंप का प्राइस सुनने के बाद आप इतने खुश हो जाएंगे, मतलब वो कार्बोरेटर के बराबर ही है, मतलब उतना ही है, वो कोई बहुत ज्यादा महंगा नहीं है। आपको डरने की कोई जरूरत नहीं है, आप बेझिझक होकर फ्यूल इंजेक्शन की बाइक या BS6 बाइक ही खरीदें, आपको आगे चलकर कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। क्योंकि जो आपके मन में डर था कि बहुत ही महंगा होगा अगर आप खरीद लेंगे, तो अब आपको बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है, जो मुझे पता चल चुका है। मैं कल या परसों तक आपको TVS और हीरो, आप ध्यान दे लें, मैं आपको हीरो और TVS के प्राइस बताऊंगा, फ्यूल पंप और इंजेक्टर का, और भी उसमें कुछ थ्रोटल बॉडी वॉडी का, मतलब बहुत सारी चीजें मुझे एकदम ये समझ लीजिए कि कंफर्म होने वाली हैं। मैं कल या परसों तक वीडियो लेकर आऊंगा और आप लोगों को कंफर्म बताऊंगा। अभी मैं इसलिए बताने आया कि जैसे कि अगर आप डर रहे हो तो अपने मन से डर निकाल दें। और जैसे इतनी जो मैंने, जैसे आप इसको बकवास अगर समझ रहे हो, तो अगर इतनी बातें उस वीडियो में बताता तो वो वीडियो बहुत ज्यादा लंबी हो जाती, तो आपको शायद गुस्सा आता। इसलिए जब मैं अगली वीडियो बनाऊंगा तो उसमें सिर्फ और सिर्फ काम की बात करूंगा। इतना मैं आप लोगों के साथ खुशी बांटने चला है और आप देख लें कि एकदम पसीना पसीना हो रहा हूं, लेकिन एकदम खुशी से एकदम पगला गया हूं। मतलब कि जब से ये सुना है मैंने कि बहुत ज्यादा महंगा नहीं है और उसका प्राइस बहुत ज्यादा डाउन है, सुनने के बाद आप खुश हो जाएंगे। वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं करते हैं दोस्तों, वीडियो को आप लाइक कर दें, शेयर कर दें, जो भी खरीदने वाले हैं उन तक ये जानकारी पहुंच जाए और वो लोग भी जान सकें और डरे ना। तो मैं मिलता हूं कल या परसों, जिससे आप लोगों को पूरी जानकारी दे सकूं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर जरूर करें, चैनल को हमारे सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर दबाएं और आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ। तो हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे, धन्यवाद।